हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे हिकअप्स यानी हिचकी के बारे में। हिचकी हमारे शरीर का एक रिफ्लेक्टिव एक्शन है यानी प्रतिवर्षी क्रिया। हमारे एब्डोमेन में डायफ्राम की मसल्स का कंट्रैक्शन इरेगुलर हो जाने से हमें हिकअप्स यानी हिचकी आती है। ज़्यादातर केस में ये 1, 2 या 4 बार होती है, लेकिन कभी कभी ये लगातार 1 घंटा, 2 घंटा या इससे भी ज़्यादा बार हो सकती है। अब जानेंगे इनकी कॉजेज़ के बारे में, यानी किन किन कारणों की वजह से हमें हिचकियाँ यानी हिकअप्स आती है। अल्कोहलिक या अत्यधिक कार्बोनेटेड फ्लूइड का सेवन, ओवर डाइट यानी अधिक भोजन करना, खाना जल्दी जल्दी खा लेना, स्पाइसी फूड का ज़्यादा सेवन करने से हमें हिकअप्स यानी हिचकी आ सकती है। अत्यधिक तनाव या उत्तेजना अथवा स्मोकिंग करने की वजह से हमें हिचकी हो सकती है। इसके अलावा कोई बार गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल कंडीशन ख़राब होने से हमें हिचकी होती है। कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज़ होने से भी हमें हिचकी आ सकते हैं। ट्यूमर या इन्फेक्शन की वजह से भी हमें हिचकी होती है। किसी नर्व का डैमेज होना अथवा कई बार कुछ दवाइयों का सेवन भी हिचकी का कारण हो सकता है। अब जानेंगे हिकअप्स यानी हिचकी की घरेलू ट्रीटमेंट के बारे में। कुछ मिनट की हिचकियाँ तुरंत ठीक हो जाती है, लेकिन अगर हिचकी बहुत ज़्यादा हो तो इसका उपचार किया जाना चाहिए। ऐसे है तो घरेलू उपाय किए जा सकता है, जैसे ठंडा पानी पीना चाहिए अथवा ठंडे पानी की गरारा किए जा सकता है या बर्फ़ का टुकड़ा मुंह में रखकर चूसना चाहिए, जिससे मीन डिस्टर्ब होगा और हिचकी बंद हो जाएंगे। ठंडे पानी को आगे की ओर झुककर एक एक बूंद लेकर पिया जाना चाहिए। इसके अलावा गहरी सांस लें और सांसों को थाम कर रखा जाए। मुंह या नाक से सांस बाहर ना निकल पाए, जिससे ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है, जिसकी वजह से मीन डिस्ट्रैक्ट होते हैं और हिकअप्स यानी हिचकी बंद हो जाती है। इस क्रिया को 3 से 4 बार दोहराया जा सकता है। 1 चम्मच शुगर मुंह में लेकर 5 सेकंड तक मुंह में रखें और फिर 1 गिलास पानी से घटक जाए। इससे वेगस नर्व स्टिमुलेट होती है और हिकअप्स यानी हिचकी बंद हो जाती है। लेकिन घरेलू उपाय से आराम ना हो तो एलोपैथिक ट्रीटमेंट दिया जाना चाहिए। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।